वेलकम फूडीज, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ दाबेली। ये दिखने में जितनी कलरफुल लगती है, खाने में उतनी ही टेस्टी होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं दाबेली मसाला तैयार कर लेती हूँ। यहाँ मैंने कढ़ाई में डाला है 2 बड़ा चम्मच साबुत धनिया, 1 चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच काली मिर्च, आधा इंच सूखा हुआ अदरक, 1 तेज़पत्ता, 4 से 5 लौंग, 1 छोटा चम्मच सौंफ, 1 बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल, 2 बड़ा चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, थोड़ा सा जायफल, 1 चक्री फूल, 2 दालचीनी, 1 बड़ा चम्मच चीनी, आधी छोटी चम्मच काला नमक। मसालों में मैंने लिया है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 3 से 4 साबुत लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। इन सब मसालों को डालने के बाद अब गैस को ऑन कर देंगे और इसे चलाते हुए 1 से 1.5 मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। अब इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंडर में पीसकर पाउडर बना लेंगे। अब दाबेली मसाला तैयार है, तो अब इमली का चटनी बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई के गर्म होने पर इसमें डालेंगे 2 चम्मच तेल। तेल गर्म हो गई है तो इसमें डालेंगे 1 छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ, थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी कलौंजी। इसे पकने के बाद इसमें डालेंगे 2 साबुत लाल मिर्च। इसे मैंने बीच से तोड़ लिया है। अब इसमें डालेंगे 1 कप इमली का पल्प। इसे मैंने 1 घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ मीडियम रखेंगे। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच सादा नमक और आधी छोटी चम्मच काला नमक। अब डालेंगे 1 कप गुड़ और 2 बड़ा चम्मच चीनी। इसे मिला लेंगे और 5 मिनट तक पका लेंगे। अब इमली की खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार है। आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं 1 महीने तक। अब रेड चिल्ली पेस्ट बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है 15 से 20 साबुत लाल मिर्च। इसे मैंने आधे घंटे पहले गर्म पानी में भिगो दिया था। अब डालेंगे 2 बड़ा चम्मच रोस्टेड पीनट्स, 15 से 20 लहसुन, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 1 चम्मच लेमन जूस। इसे ग्राइंडर में पीसकर एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। चिल्ली पेस्ट बनके तैयार है, तो अब बनाएंगे मसाला पीनट्स। इसके लिए एक कढ़ाई में 1 छोटी चम्मच तेल डालेंगे, आधा कप भुना हुआ मूंगफली। इसे हल्का फ्राई कर लेंगे। साथ ही में इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला और 1 चम्मच दाबेली मसाला जो हमने बना के रखा था। इसे मिला लेंगे। अब इसे बाहर निकाल लेंगे। अब मेरा मसाला पीनट्स बनके तैयार है। सेम कढ़ाई में 2 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। इसमें 4 उबले हुए आलू मैश करके डाल देंगे। आलू डालने के बाद इसमें डालेंगे 3 बड़ा चम्मच दाबेली मसाला, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 1 छोटी चम्मच नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें 2 बड़ा चम्मच इमली की चटनी डाल देंगे। इसे मिला देंगे। अब यहाँ थोड़ा सा पानी डाल देंगे और 1 से 1.5 मिनट तक भून लेंगे ताकि आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब आलू मसाला बनके तैयार है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। दाबेली बनाने के लिए मैंने सारे सामान को यहाँ रखा है। ये इमली की चटनी है, चिल्ली पेस्ट, मसाला पीनट्स, कटी हुई धनिया पत्ती, कटा हुआ प्याज, दाबेली मसाला, डेसिकेटेड कोकोनट, सेब और अनार। मैंने यहाँ 2 बन लिया है। अब आलू के मसाले के ऊपर डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, इसके ऊपर मसाला पीनट्स, इसके ऊपर थोड़ा सा चॉप्ड प्याज, कटा हुआ धनिया पत्ता। अब डालेंगे अनार के दाने। इससे दाबेली में अच्छा टेस्ट आता है और इसे हल्का सा दबा देंगे। अब दाबेली बना लेते हैं। पहले बन को बीच से काट लेंगे। हमें इसे आधा ही काटना है। पहले इसके दोनों साइड चिल्ली पेस्ट लगाएंगे। अब इमली की चटनी लगाएंगे।
अब आलू की फिलिंग डाल देंगे। इसके ऊपर प्याज, धनिया पत्ती, मसाला पीनट्स और अनार डाल देंगे। अब सारे स्टेप्स को फिर से रिपीट कर लेंगे। इसके बाद हल्का सा इसे प्रेस कर लेंगे। अब दाबेली बनके तैयार है, तो इसे टोस्ट कर लेंगे। तवे पर बटर डाल देंगे। अब इसके ऊपर दाबेली को दोनों साइड से सेक लेंगे। इसके बाद इसे सेब से कोट कर लेंगे। अब दाबेली बनके तैयार है। मैंने इसे सर्व किया है प्याज, अनार और रोस्टेड पीनट्स से। आप इस रेसिपी को ट्राई करें। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।